व्यूअर्स, आज मैं बना रही हूँ अंडा घोटाला। अंडा घोटाला बनाने के लिए सबसे पहले मैंने कढ़ाई में डाल दिया ऑयल। अब मैं प्याज डालूंगी और प्याज को बिल्कुल हल्का ब्राउन फ्राई कर लूँगी। लाइट ब्राउन फ्राई कर लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी साबुत गरम मसाला और गरम मसाले को भी 1-2 मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी। गरम मसाले को मैंने फ्राई कर लिया। अब मैं इसमें डालूंगी टमाटर और टमाटर को भी 1-2 मिनट के लिए फ्राई करना है। फ्राई कर लिए। अब मैं इसमें डालूंगी 1 चम्मच नमक, 2 से 3 चुटकी हल्दी, आधी चम्मच सुरख मिर्च पाउडर, आधी चम्मच दड़ा मिर्च और साथ थोड़ा सा पानी डाल के इन मसालों की अच्छे से बुनाई कर लूँगी। मसालों की मैंने अच्छे से बुनाई कर ली है। अब मैं इसमें डालूँगी 8 से 10 अंडे। अंडे डालने के बाद आपने मुसलसल साथ में चम्मच हिलाते रहना है। चम्मच की मदद से मैंने तमाम अंडों को अच्छे से फेंट लिया। फेंटने के बाद साथ ही मैं डाल दूंगी आधा कप पानी और अंडों को अच्छे से पका लूंगी। ये हमारा अंडा घोटाला तैयार हो गया है। अब सबसे आखिर में मैं इसमें डालूंगी आधी चम्मच पिसी हुई काली मिर्च, सब्ज मिर्चें, सब्ज धनिया और इनको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये हमारा मज़ेदार अंडा घोटाला तैयार हो गया है। ये हमारा मज़ेदार अंडा घोटाला तैयार है। मेरी बताई हुई रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें। मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।